हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को। पाइए चैनल से जुड़े लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जो रेलवे ग्रुप डी के फॉर्म भरे जा रहे हैं उसका एग्ज़ाम कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएगा और लगभग कितने फॉर्म भरे जाएंगे, ये तीनों बात करेंगे। इससे पहले हम आपको एक चीज़ बताना चाहेंगे, अगर आप वास्तव में तैयारी करना चाहते हैं रेलवे ग्रुप डी की तो आपसे एक निवेदन है, नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आपको लगातार अच्छी से अच्छी और बेहतर तैयारी कराई जाएगी। तो दोस्तों आइए सबसे पहले आपके पहले प्रश्न का उत्तर हम लोग जानते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों इससे पहले जो नोटिफिकेशन आया था जिसको बदला गया है, तो उसमें ये सूचना मिली थी कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो अप्रैल लास्ट से मई के बीच में होगा, यानी अप्रैल से मई के बीच में उसमें एग्ज़ाम लिखा था, जो अब संभव नहीं है। पूरी तरीके से इसको बदला जा चुका है। अब जो आपका एग्ज़ाम होगा वो मई लास्ट से जून लास्ट के बीच में होने की संभावना है, यानी आप ये समझ लीजिए 25 मई से 25 जून के बीच में आपका एग्ज़ाम होगा। दूसरे सवाल का बात करते हैं कि आपका एडमिट कार्ड कब आएगा। तो दोस्तों एकदम 100% समझ लीजिए कि मई में ही आपके एडमिट कार्ड आएंगे, मई से पहले एडमिट कार्ड नहीं आएंगे, यानी मई महीने में आपके एडमिट कार्ड आने संभव हैं। बात करते हैं तीसरे सवाल की, दोस्तों कितने फॉर्म भरे जाएंगे। तो ये एक बड़ा सवाल है। ये रेलवे ने पहले ही बता दिया है कि लगभग 1.5 करोड़ के आसपास आवेदन आने की उम्मीद है, लेकिन ये ग्रुप डी की भर्ती और लोको पायलट और टेक्नीशियन की भर्ती जो कि पहले आई थी उसको मिलाकर होगा, यानी टोटल जो इस साल वैकेंसी आई हैं रेलवे की ग्रुप डी की और इससे पहले जो आई थी 27,000, टोटल मिलाकर 1.5 करोड़ के आसपास आवेदन आने की उम्मीद है। अगर हम लोग केवल बात करते हैं रेलवे ग्रुप डी की तो 1 करोड़ के आसपास आवेदन आएंगे, इसमें कोई शक नहीं है। तो दोस्तों ये थे आपके तीनों सवालों के जवाब। परीक्षा मई लास्ट से जून लास्ट के बीच में होगी, एडमिट कार्ड मई में आएगा और 1 करोड़ के आसपास ग्रुप डी में आवेदन होंगे।